असलमकुम आज के विलाग में हम बात करेंगे विफाकी हुकूमत और सिंध हुकूमत में ठन गई है और फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से जो वजी अतलात हैं फवाद चौधरी साहब उन्होंने कहा है कि सिंध के वज़ी अल जो हैं वो कटपुतली हैं रबड़ स्टैम्प हैं असल काम जो है आस वली जरदारी हुकूमत चला रहे हैं और उन्होंने ये भी कहा कि तीन साल में सिंध हुकूमत को जो अट्ठारह सौ अरब रुपये मिले वो कहाँ खर्च हुए नज़र नहीं आ रहे तो बरल ये तनकीद इसका पस मंज़र है आपको याद होगा अगर उस पर भी हम तफसी से बात करते हैं और ये तो बात फवाद चौधरी साहब ने कहा है कि गवर्नर राज की गुंजाइश नहीं है लेकिन पाकिस्तान में जब भी चीज़ें होती है, बताती बताई कुछ और जाती हैं और की कुछ और जाती हैं तो बज़ाहिर तो उन्होंने कहा है कि गवर्नर राज की गुंजाइश नहीं है लेकिन गवर्नर राज जो है उसको रूल आउट भी नहीं किया जा सकता ये बातें इकतदारी एवानों में माजी में भी चली थी पिछले साल भी इमरान ख़ान साहब ने इस हवाले से मुशावरत की थी और फिर उसके बाद जो है अब भी इस तरह की बातें शुरू हो गई हैं तो इस पर भी थोड़ा तस्करा करते हैं दूसरा जो फवाद चौधरी ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट आइन के आर्टिकल 140 ए पर अमल दरामद कराए उसकी डिटेल भी आपको बताते हैं कि वो एग्जैक्टली है क्या और ये चाहते क्या हैं आपको याद होगा कि जब सीसीआई की मीटिंग हुई थी तो उसमें मर्दम शुमारी जो हुई थी 2017 में तीन साल से उसके नतयज नहीं आ रहे थे जिसकी वजह से नई हल्काबंदियाँ नहीं हो रही थी एनएफसी अवार्ड नया नहीं, नहीं आया तो ये सारी चीज़ें थीं जिस पे सिंध हुकूमत ने स्टैंड लिया था कि आप लोगों ने जो कमिटमेंट की थी कि पाँच फ़ीसद जो हल्के थे उसमें दोबारा मरदम शुमारी कराई जानी थी लेकिन वो ना हो सकी तो लिहाजा अब ये मामला पार्लियामेंट को भेजें और जो भी फैसला पार्लियामेंट करे उसकी रोशनी में सी सी आई को फ़ैसला करना चाहिए सी सी आई एक चारों सूबों का एक विफाकी फोरम है जहाँ कंसेंसस के साथ डिसीजन होते हैं लेकिन बदकस्मती से पहली बार ऐसा हुआ कि मरद आदमशुमारी के ऊपर सिंध ने अख्तलाफी नोट लिखा और उसके बाद जो है फिर भी हुकूमत ने अक्सरत राय से पास कर दिया हालांकि बलूचिस्तान भी इस बात पर वजिद था कि ठीक है सिंध का जो मौकफ़ है चूँकि उसमें सिंध और बलूचिस्तान की पापुलेशन कम रखी गई सिंध का मुद्दा ये था कि जो यूनिसेफ़ वालों के साथ मिल के उन्होंने क्लस्टर बेस्ड एक सर्वे की थी उसके हिसाब से जो सिंध में फी घराने के ऊपर सात अफराद आ रहे थे लेकिन मरदम शुमारी में उसको कम करके पाँच किया गया जिसकी वजह से सिंध की आबादी कम जाहिर हुई और कल जब रिसोर्स की तकसीम होगी तो उसमें भी शेयर कम मिलेगा सिंध को इस कम जो है अदाद शुमार की वजह से बहरहल वो एक वैलिड पॉइंट था तो खैर अब तो तीन साल हो गए हैं उसके बाद दोबारा तो वो चीज़ें फिर जाके आगे चल के ही होंगी तो अब देखते हैं कि इस तरह ये चीज़ होती है पाकिस्तान में कानून के मुताबिक आइन के मुताबिक हर दस साल के बाद मर्दम शुमारी होती है लेकिन इस बार कहा गया है क्योंकि असद उमर ने कहा था कि पाँच साल बाद दोबारा होगी तो अब देखते हैं कि पाँच साल बाद दोबारा होती है या क्या होता है तो खैर उस बात से जो इख्लाफा शुरू हुए फिर नेब के केसेस हमने देखे अली शाह के ऊपर फिर उसके अलावा जो है हमने बाद में देखा कि पानी का मसला उठा और सिंध चीख उठा था कि जो कल्टीवेशन जो है काटन की कास्ट मुतासर हो रही थी पानी नहीं पहुंच रहा था उनको और उसकी वजह थी कि जो फेडरल गवर्नमेंट की या इरसा की जो मैनेजमेंट थी वो तरबेला में पानी का मुनासिब इंतज़ाम न कर सके और जो है वो डैम्स जो है उसमें पानी प्रॉपर नहीं था और वो नहीं आया वक्त के ऊपर तो चूंकि पहले सिंध में काश्त ज़्यादा होती हो जाती है और कपास की काश्त जो है पंजाब में तकरीबन 20 दिन के बाद होती है तो उसमें मैनेजमेंट जो है ये किया जाता है ये मैनेज किया जाता है कि सिंध को पहले पानी दिया जाए ताकि सिंध और बलूचिस्तान दोनों पहले हो जाते हैं तो उसमें भी एक एडमिनिस्ट्रेटिव फ्लास थे जिसको के इन्होंने उसको इशू बनाया और ये भी इल्जाम लगा कि सिंध जो है कौम परस्ती की सियासत कर रही है पीपल्स पार्टी और जो है वो पंजाब से उसके खत्म हो गए हैं रूट तो इसलिए जो है वो ये कर रहे हैं तो वो भी सियासत सियासत खेल रहे थे लेकिन ये एक इतना संजीदा इशू है कि सिंध का जो है मुआशी कत्ल के हवाले से समझे इस तरह की ये, ये इकदाम हैं अगर टाइमली वो चीज़ें नहीं होंगी और उसको एड्रेस न किया जाता हमेशा ये देखा है हमने पिछले तीन साल में कि पी टी आई की गवर्नमेंट ने सिंध को निशाने पर रखा है सिंध को वो पाकिस्तान का या अपने पाकिस्तान का कम अज़ कम पी टी आई के पाकिस्तान का हिस्सा नहीं समझते ये अपनी जगह पे सियासी अख्तलाफा लेकिन जो एक प्राइम मिनिस्टर जो पूरी मुल्क का है कौम का है फादरली फिगर होता है जिसको लेके चलता है सब मामला को उसमें भी इमरान खान साहब का हमें वो रोल नज़र नहीं आता एक बाइसड उनका ओपिनियन है वो एम क्यू एम की ब्लैक मेलिंग की वजह से या उनके दबाव की वजह से वही मौक़ अख्तियार कर रहे हैं जो एम क्यू एम इल्ज़ाम लगाती है शहरी और देही जो है वो तकसीम की बेस पे कि जी उनको जो है नहीं मिल रहा तो खैर वो इमरान खान की मजबूरी भी है क्योंकि उनकी हुकूमत जो है वो एम क्यू एम के साथ वोटों की बैसाखी पर खड़ी है और वो समझ में आती है बात कि जो है वो किस तरह उनकी बात को टो करते हैं अब आते हैं सिंध गवर्नमेंट के भाई ठीक है सिंध गवर्नमेंट को तो आपने अठारह सौ अरब दिए पंजाब को आपने जो है वो कितने दिए इस अरसे में वो भी तो पता करें वो तो इससे कई गुना ज़्यादा है तीनों सूबों की इस साल की जो बजट आई है उसमें Uh, सिंध बलोचिस्तान और के पी के की बजट अगर तीनों सूबों की मिलाई जाए तो पंजाब का शेयर फिर भी इनसे ज़्यादा होता है फिफ्टी परसेंट बजट में शेयर तो पंजाब पंजाब का है तो अगर इनको इतना मिलाए तो पंजाब को तो इससे कई गुना ज़्यादा पैसा मिला पंजाब में पैसा कहाँ गया उसका हिसाब किताब कौन देगा वहाँ पर जो साउथ पंजाब में जो नज़रअाज़ किया जाता है इल्ज़ाम लगता है वो उसका क्या है आपके पास जवाब के पी के में आप जो है वो कहते हो ठीक है क्योंकि नो डाउट के सिंध में करप्शन है नो no डाउट के सिंध में मेरिट पे चीज़ें नहीं होती नो no डाउट के वहाँ पर जो है डेवलपमेंट के काम रुले हुए हैं लेकिन मैं आपको बताऊं कि ये जो जामशोरों से लेके लाड़काना और फिर आगे ये सिंध बलूचिस्तान को सड़क करती है आर सी कहलाती थी, थी ये दोनों को कनेक्ट करती है दो सूबों को वो प्रोजेक्ट आया आपके पास फेडरल गवर्नमेंट ने उसमें एक ढीला शामिल नहीं किया तो दो प्रोजेक्ट इस इस दफ़ा पी में आपने लिए सात अरब रुपये के टोटल सिंध के प्रोजेक्ट हैं और के के प्रोजेक्ट कितने हैं वो आप देखें उठा के तो चालीस अरब के हैं पंजाब के तीस अरब पैंतीस अरब के हैं तो ये जो आपका एटीट्यूड है ये बिल्कुल नामुनासिब एटीट्यूड है और उसमें भी एक जो सखर हैदराबाद मोटरवे मेजर चंक तो उधर जा रहा है तो सिंध में जितने भी आन गोइंग प्रोजेक्ट हैं उनकी फाइनेंसिंग आपने बंद की है जो फेडरल और प्रोशल गवर्नमेंट के शेयरिंग पे चल रहे थे तो आपकी भी कुछ गलतियाँ हैं ऐसा नहीं है सिंध गवर्नमेंट ठीक है मैं उसका कोई नुमाइंदा नहीं हूँ ना तर्जमान हूँ उसके तर्जमान जवाब देंगे जिस तरीके से नासर शाह ने और सईद गनी और दीगर वज्रा ने कहा है कि ये सिंध पे अटैक है मुरादली शाह पर हमला है और वो अपने सूबे के हक़ की बात करता है तो उस पर ख़त लिखता है प्राइम मिनिस्टर को और उस पर आगे से मिर्च लगते हैं फेडरल गोवर्मेंट को तो वो चीज़ें अपनी जगह पर लेकिन मैं दो चीज़ों का जिक्र करूंगा अभी लास्ट वीक ही मैं सिंध के और बलूचिस्तान का विज़िट करके आया तो वहाँ दोस्तों से जो बातचीत हुई उसमें दो तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट बताई उन्होंने कि साइबर नाइफ का एक दूसरा साइबर नाइफ का यूनिट भी जिना हॉस्पिटल में लगा पहला जो लगा हुआ है उसमें बाहर ममालिक से भी लोग यहाँ इलाज कराने आते हैं सतत्तर लाख रुपया लगता है ये जो कैंसर का इलाज कराने जो साइबर नाइफ से रोबोट से फ्री में होता है अब वो दो यूनिट लग चुके हैं पूरे पाकिस्तान के लोग उधर आते हैं फ्री में इलाज होता है आप दस लाख रुपए का आ, दे के सेहत कार्ड जो है उसका कितना डंडोरा पीटते हैं तो वो भी है एन आई सी वी डी ऑफ द आर्ट जो है वो दिल के आर्ज़े के हवाले से मुख्तलिफ शहरों में बड़ा ज़बरदस्त वो एक काम है नो डाउट कि इसमें सिंध में, में करप्शन है मेरिट का कत्लेम है बहुत सारी और इश्यूज़ भी हैं लेकिन कुछ काम भी हैं तो आप एक जो है लाठी से न हांकने की कोशिश करें तो इसी तरह अभी पिछले दिनों गुले रुख साहबा हैं वो हमारी मोजिज़ सब्सक्राइबर भी हैं यूट्यूब की उन्होंने बताया कि 1900 लेक्चरर्स की वैकेंसीज केपी गवर्नमेंट ने अनाउंस की कि ये पब्लिक सर्विस कमीशन जो केपी का है उसके थ्रू फिल की जाएंगी सत्रह ग्रेड की और ऊपर से जो है वो के पी के की गवर्नमेंट ने कहा है कि नहीं जी कमीशन के थ्रू नहीं करेंगे हम अपना जो है वो एडमिनिस्ट्रेटिव सूबाई हुकूमत जो है वो इंटरव्यू ले करेगी कोई रिटर्न टेस्ट नहीं होगा तो इस तरह के इल्ज़ाम तो भाई आपके ऊपर भी लग रहे हैं कोई पंजाब में दूध की नदियाँ नहीं बह रही के पी के में कोई भी दूध की नदियाँ नहीं बह रही हैं अकबलुस्तान में क्या सूरत हाल है वहाँ देखें इतिहादी आपस में लड़ रहे हैं तो अच्छे हालात आइडियल हालात सिचुएशन कहीं भी नहीं है ना इवन मरकज़ में है आपने चार तीन साल में फाइनेंस मिनिस्टर चेंज किए क्या आपकी परफॉर्मेंस जो है इस वक्त तक वो क्वेश्चन होती रही है तो जो आपका एक रोल है अल्लाह ताला ने आपको ये इतना बड़ा जिम्मेदारी दी है प्राइम मिनिस्टर की तो उसको फादरली फिगर के तौर पर ट्रीट करें सब सूबों को साथ लेके चलें और इस तरह के जो है वो नफ़रतें मत फैलाइए ताकि जो है वो एक पहले ही पाकिस्तान में जो है नफ़रतें ज़्यादा हैं तो बहर जो एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज़ हैं उनको एड्रेस करना चाहिए और मिल के ये सारा मामला और एक बात आपके लिए बताता चलूँ कि सिंध और पंजाब के दरमियान उन अट्ठारह सौ उनसठ से ले एक रिकॉर्डेड हिस्ट्री है वाटर के ऊपर जो है झगड़े की तो ये आज की बात नहीं है ये पाकिस्तान बनने के बाद जब तीन दरिया बेचे थे इंडिया को तो वो पैसा जो है वो आ, के पी के में लगा और पंजाब में लगा उस जो डिसीजन करने वाले थे उसमें सिंध शामिल ही नहीं था तो खैर ये लंबी कहानी है ये किसी वक्त सही लेकिन हकीकत पे मबनी जो चीज़ें हैं उनको एड्रेस करना चाहिए हाँ और एक बात जाते जाते कि आर्टिकल वन ए की बात करते हैं फवाद चौधरी साहब वो क्या है वो लोकल गवर्नमेंट जो है इलेक्शन है और उसमें पॉलिटिकल, एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंशियल पावर्स जो है वो हर ज़िले तक मुंतकिल होना है तो इस पर तो अमल दरामद किसी सूबे में नहीं हुआ के पी -के, के पी के में भी नहीं हुआ पंजाब में भी नहीं हुआ बलूचतान में भी नहीं हुआ तीनों सूबे आपके बस में हैं अंडर यूर थम्ब है तो आप पहले उस पर तो नाफिस करें वो डिसीजन भी मोडर्स पर उसका क्या होगा ये तय करना जो है वो सी सी आई का काम है तो इंस्टीट्यूशनल डिसीजंस आप लेते नहीं हैं मैंडेटरी है कि हर तीन महीने बाद ये लास्ट बुलाएं सी सी आई का काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट लेकिन आप नहीं बुलाते वो कॉन्स्टिट्यूशन वायोलेशन है लेकिन इस तरह का दूसरे पे इल्ज़ाम लगाना बहुत आसान होता है और तीन साल में आप यही कहते रहे कि माजी की हुकूमतें जो है उनकी परफॉर्मेंस ख़राब है और जिसको आप ठीक कर रहे हैं तो अब ये काम चलेगा नहीं क्योंकि अब आप जो है वो इलेक्शन फेज़ में शुरू हो गए हैं और आपका जो है वाइंड अप वाइंडिंग अप पीरियड जो है वो इस्टार्ट हो गया है तो अब ये इस तरह के जो उज़्र हैं वो मेरे ख्याल में चलेंगे नहीं दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर दें अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज़